तानाशाही सरकार, मजदूर विरोधी सरकार, श्रमिकों का शोषण वाली सरकार के नीतियों के खिलाफ है, जिसमें प्रमुख रूप से आज हमारी मांगे 17 सूत्री मांग आज हम दे रहे हैं। माननीय प्रधानमंत्री के नाम जो ज्ञापन है जिलाधिकारी महोदय के माध्यम से हम देंगे, जिसमें अनेक विभागों का निजीकरण जो हो रहा है, जिसमें रेल, बीएलडब्ल्यू, बिजली, रेल, रोडवेज, अनेक जो विभाग भारतवर्ष के जो विभाग है पूंजीपतियों के हाथ में बेचे जा रहे हैं, निजीकरण के हाथ में दिया जा रहा है, उसका हम लोग पुरजोर विरोध कर रहे हैं। साथ ही साथ एनपीएस का विरोध कर रहे हैं। एनपीएस से सरकार, ये विधायक, ये मंत्री, ये सांसद अपने तो पुरानी पेंशन स्कीम ले रहे हैं और कर्मचारियों को नई पेंशन स्कीम दे रहे हैं। उसके साथ एक हमारा जो बड़ा मुद्दा है, हमारे अप्रेंटिस के साथी हजारों की संख्या में हमारे प्रशिक्षित बेरोजगार घर बैठे हुए हैं। ये सरकार उनको प्रशिक्षण दे के घर बैठाए हुए है और उद्योगों को, रेलवे को, बिजली को, सारे विभागों को निजीकरण में दे रही है और उनको बेरोजगार करी बैठी है। हमारा मांग है, आज़ाद भारत के बाद, जब से भारत आज़ाद हुआ, अप्रेंटिस के जो रेल के अप्रेंटिस थे, अन्य विभागों के अप्रेंटिस थे, उनको सरकार अपने यहाँ ऑब्जर्व करती थी, उनको नौकरी लगाती थी। लेकिन पिछले कुछ दिनों से जब से मोदी सरकार आई है, अप्रेंटिसों की नियुक्ति पर रोक लग गया। अप्रेंटिसों का नौकरी उनका अधिकार है, उनकी भीख नहीं है। इसलिए इस सरकार से हम मांग करते हैं कि अप्रेंटिसों को तत्काल रोजगार पर लगाया जाए, उनको उन सरकारी उपक्रमों में समायोजित किया जाए। साथ ही जो हमारे जो श्रम विरोधी परिवर्तन हुए, 44 श्रम कानून थे,